हेलो, देख सकते हैं ये एमबी केबल है 13.8 केबी का। ये जो ट्रांसफार्मर के साइड जो है केबल इनपुट देख सकते हैं, ये पूरा शॉर्ट सर्किट होगी। देखिए यहाँ से जो है केबल दो टुकड़ा हो गया, शॉर्ट सर्किट हो गया। ये इनपुट सप्लाई है। और राइट साइड वाला देख सकते हैं, ये भी जो है होल हो गया। अब जो हम लोग इसको टर्मिनेशन करेंगे, तब इसका टर्मिनेशन हो रहा है। तो अब इसको पहले जो है ओपन कर लेंगे। सब कुछ ओपन करने के बाद जो है केबल शॉर्ट हो जा रहा, तो जो है एक्स्ट्रा जो केबल होता है ज़मीन के नीचे, अब इसको खोद के उसके बाद इसको नीचे से उठाएंगे। उठाने के बाद थोड़ा इसको लंबा कर लेंगे। तो देख सकते हैं टेक्नीशियन जो है केबल पे वर्क कर रहा है। अभी जो पुराना टर्मिनेशन का जो है इंसुलेशन, उसको ओपन होने के बाद देख सकते हैं अब इसको केबल को बड़ा कर लिए, जो एक्स्ट्रा ज़मीन के अंदर होता है। अब जो है इसका केबल को छील लेते। इसको जो बहुत केयरफुल करना पड़ता है वर्क। 13.8 केवीए का ये ट्रांसफार्मर है।